जब हाथी का बच्चा पैदा होता है ना, तो उसे समझ ही नहीं आता कि ये लटकती हुई सूंड आखिर है क्या। इसलिए वो उस लटकती सूंड को लेकर हमेशा उलझा रहता है। भागते भागते कब वो सूंड पैरों में फंस जाए और कब वो धड़ाम से गिर पड़े, खुद उसे भी नहीं पता चलता। और जब पानी पीने की बारी आती है तो सोचो क्या करता होगा। सूंघने के लिए बनी सूंड से कुछ नहीं करता, बल्कि सीधा पिछवाड़ा उठाता है और मुंह डाल देता है पानी में। पूरा दिन बस सूंड को हेलीकॉप्टर बनाकर घुमाता रहता है। पर जैसे जैसे वो बड़ा होता है, वैसे वैसे उसे समझ आता है कि ये सूंड सिर्फ खेलने की चीज नहीं है, यही उसकी सबसे बड़ी ताकत है। फिर वही सूंड जिससे वो बार बार गिरता था, अब वही उसकी पहचान बन जाती है। पानी पीने से लेकर दुश्मनों को भगाने तक हर काम उसी से होता है।